आज तो आपकी मैथ की घंटी खाली है। हाँ खाली तो है। मैं भी अपना इंग्लिश की घंटी छोड़ ही देता हूँ। क्यों? आज चलिए कुछ बैठ के बातें होंगी। अरे नहीं नहीं, देख रहे हैं खुद ही हमारा दिमाग खराब है। लगता है इस बार भी हम फेल ही हो जाएंगे। अरे ऐसा क्यों बोल रही? सुनिए। सुनाइए। पढ़े